पोल्टू बेटा तुम बताओ मैं कौन सा गाड़ी हूँ, तभी मैं तुम्हें स्कूल से ले जाऊंगा। अरे तुम तो ट्रैक्टर हो। वाह तुम तो सही जवाब दिए हो, अब गाड़ी में बैठो। छोटे घोंसला अब तुम बताओ मैं कौन सा गाड़ी हूँ। अरे तुम तो रिक्शा हो। सही जवाब, अब मेरे साथ घर चलो। मोन्टू बेटा अब तुम बताओ मैं कौन सा गाड़ी हूँ। अरे तुम्हें तो सब लोग जानता है, रुको रुको अभी बताता हूँ। लेकिन उससे पहले तुम तुम्हारे पापा से प्यार करते हो तो वीडियो के एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लो और कमेंट पे आई लव पापा लिख दो। और अगर नहीं करते हो तो मैं समझ जाऊंगा तुम तुम्हारे पापा से प्यार नहीं करते हो। तुम हो पुलिस का कार? नहीं। फिर एम्बुलेंस? नहीं। फिर जाने दो, मैं पैदल ही चला जाता